हेलो सर, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब दोस्तों? आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो दोस्तों यहाँ पर एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट है। और दोस्तों यहाँ पर इसके अलावा और भी परीक्षाएं जो कि पोस्टपोन हुई हैं। आखिर ये पोस्टपोन होने का रीज़न क्या है और कब तक आपके इस स्किल टेस्ट होने के चांसेस हैं? दोस्तों आपकी जो टाइपिंग होनी थी और वहाँ पर दोस्तों टाइपिंग के लिए जो है सेंटर बनाया गया था। और सेंटर के लिए दोस्तों यहाँ पर उसको सील किया गया था, तो इससे कोई घबराने वाली बात नहीं है। परीक्षा कब होनी है हम सब कुछ डिटेल इस वीडियो में बात करने वाले हैं। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा देखना, और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। दोस्तों आपको पता है, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कि 3 तरह की परीक्षाएं हैं और एक ही डेट पे दोस्तों दोनों कैंसिल पोस्टपोन हुई है। पोस्टपोन ऑफ द स्किल टेस्ट और टाइप शॉर्ट हैंड फॉर द पोस्ट ऑफ द कैंप असिस्टेंट ग्रेड 3 कंप्यूटर असिस्टेंट एंड एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट अगेंस्ट एडवर्टीजमेंट नंबर। ये अलग अलग एडवर्टीजमेंट नंबर दिया गया है। और दोस्तों ये सेंटर जो है यहाँ पर ये कैंसिल कर दिया गया है। मतलब दोस्तों यहाँ पर डाउनलोड करके दिखाते हैं आपको आखिर यहाँ पर जो है जो इसमें है रीज़न क्या है। मैं इस वीडियो में एग्ज़ाम डेट को लेकर मैं बात करूँगा, आखिर परीक्षा आपकी कब तक हो सकती है, ठीक है, तो जो कि एक्सपेक्टेड रहेगी। और चलिए दोस्तों डाउनलोड हो चुका है। अब आगे हम देख लेते हैं कि इसमें दोस्तों सेंट्रल एग्जाम डेट को क्या लिखा हुआ है। उत्तर प्रदेश पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड निगम हेतु निम्नलिखित विज्ञापनों के अंतर्गत उनके सम्मुख अंकित रिक्तियों पर परीक्षा स्थल एनकेएन डिजिटल सेंटर B4 गोदावरी टावर सीतापुर रोड लखनऊ में निर्धारित दक्षता परीक्षा टंकण सुलेखन के व्यवहार कारणों से अग्रिम आदेश तक स्थगित किया गया है। दोस्तों यहाँ पर कोई आदेश नहीं दिया गया है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आदेश जो है न देने के कारण ऐसा कुछ नहीं है, पता चल ही चुका है आखिर ये क्यों यहाँ पर ये परीक्षा स्थगित हुई है। दोस्तों यहाँ पर स्थगित होने का वजह क्या है कि जहाँ पर ये स्किल टेस्ट का जो है ये सेंटर बनाया गया था वो अवैध बिल्डिंग पाई गई थी, जिसके ऊपर जो है कब्जा किया गया, मतलब को उसको मतलब वहाँ से कंट्रोल किया गया सब कुछ, जिससे कि जो परीक्षा होनी थी उसको सब कुछ वहाँ से निरस्त कर दिया गया है। अब दोस्तों आपकी परीक्षा कैसे होगी? जो आपका जो विभाग है जिसको जिसको कॉन्ट्रैक्ट मिला हुआ है एग्ज़ाम का, अब वो कंपनी क्या एजेंसी क्या करेगी, अब किसी किसी दूसरे संस्थान की तलाश करेगी, कहीं और जो है अपना सेंटर बना करके, या फिर किसी और कॉन्ट्रैक्टर को, किसी और एजेंसी को हायर करना पड़ेगा, जिससे आपका परीक्षा हो सकती है। तो ये बहुत जल्द प्रक्रिया होगी। इससे आपको कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। ये उस बिल्डिंग को लेकर कुछ मैटर था। आपकी परीक्षा दोस्तों यहाँ पर 15 मई के आसपास होने के चांसेस हैं, ठीक है। जो स्किल टेस्ट है टाइपिंग टेस्ट वो 15 मई के आसपास होने के चांसेस हैं। जितने अभ्यर्थी यहाँ पर इस वीडियो को देख रहे हैं, आप लोग से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप लोग जो है इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स से शेयर जरूर कर देना, और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। स्किल टेस्ट देने वाले छात्रों को मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। आप लोग इससे घबराने की कोई बात नहीं है। 15 मई तक आपको आपका फिर से एडमिट कार्ड और सब कुछ डिटेल आपको डाउनलोड कर सकेंगे। मुझे पता है दोस्तों कि आप लोगों ने सब कुछ डेट वगैरह फिक्स हो चुका था, एडमिट कार्ड वगैरह, डेट वगैरह, एग्ज़ाम डेट, सेंटर वगैरह, लेकिन फिर भी अचानक बहुत ही मायूसी हाथ लगी है। और ये बहुत जल्द आपको सब कुछ समाधान होने वाला है। 15 मई तक आपको अगली डेट, मतलब हम बता रहे हैं आपको एक्सपेक्टेड है, उस दिन तक जो परीक्षा आपकी हो जाएगी। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जब भी कोई इसके रिगार्डिंग अपडेट आएगी दोस्तों, यहाँ पर इसके अलावा 3 तरह के जो है ना, सिर्फ एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट नहीं है, इसके अलावा कंप्यूटर असिस्टेंट है, फिर इसके बाद जो है कैंप असिस्टेंट है। तीनों तरह की परीक्षाएँ हैं। तीनों तरह की परीक्षाएँ जो है पोस्टपोन किया गया है, जिसका बस एक ही वजह था जो मैंने अभी बताया है, अवैध बिल्डिंग निर्माण को लेकर के। वहाँ पर कब वो गवर्नमेंट ने अपना जो है वो कब्ज़ा किया है, जो जिन लोगों ने कब्ज़ा किया था उसको हटाया है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे भी कुछ इन्फॉर्मेशन आएगी वीडियो के माध्यम से ऑफिशियल वेबसाइट पर हम आपको बताने की कोशिश जरूर करेंगे। मिलते अगले वीडियो में। जय हिंद।